नमस्कार दोस्तों, आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए हम आज खर्राटे के बारे में बहुत खास जानकारी आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि धार्मिक शोध व अनुभव पर आधारित है। इस जानकारी से आप लोग लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, खर्राटे प्राणायाम है या रोग, इसके बारे में देवी पुराण में संकेत किया गया है। देवी पुराण के अनुसार खर्राटे एक प्रकार का प्राणायाम है। प्राणायाम का अर्थ होता है प्राणवायु का विस्तार। शास्त्रों में प्राणायाम की बहुत ही बड़ी महिमा बताई गई है। प्राणायाम करने से शारीरिक उन्नति बहुत ही अद्भुत तरीके से होती है। मनुष्य की आयु, स्वास्थ्य व सुंदरता के लिए प्राणायाम को वरदान माना गया है। दोस्तों, जब हम सांस लेते हैं तो सांस द्वारा जो ऑक्सीजन हमारे फेफड़ों में पहुंचती है, उसके द्वारा फेफड़ों में पहुंचा काला रक्त शुद्ध होकर लाल बन जाता है और इस शुद्ध रक्त को हृदय पंपिंग द्वारा शरीर में संचार कर देता है और फिर से हृदय रक्त को शुद्ध करने के लिए फेफड़ों में भेजता है और सांस द्वारा मिली ऑक्सीजन से फिर से सशक्त हो जाता है। और इस प्रकार यह क्रिया शरीर की जीवन शक्ति को बनाए रखती है। यही कारण है कि मनुष्य बिना सांस के 5 मिनट भी जिंदा नहीं रह सकता है, किंतु रक्त शोधन की क्रिया में एक बाधा आती है। साधारण सांस फेफड़ों की सूक्ष्म कणिकाओं तक नहीं पहुंच पाती है। इसलिए भगवान ने प्राणियों के लिए प्राणायाम की व्यवस्था की है। दोस्तों, भगवान ने प्राणायाम की दूसरी व्यवस्था प्रकृति के द्वारा करवाई गई है। दोस्तों, हम जो खर्राटे भरते हैं, वास्तव में प्रकृति द्वारा कराया गया प्राणायाम ही है। इस प्राणायाम का नाम भस्त्रिका प्राणायाम है। इस खर्राटे या भस्त्रिका प्राणायाम के द्वारा खींची गई वायु ऑक्सीजन प्रत्येक अवयव तक पहुंच पाती है और वायु इस तरह से फेंकी जाती है कि प्रत्येक अवयव भली भांति सिकुड़ जाता है। इस तरह से भस्त्रिका प्राणायाम में भी वायु को इस तरह से खींचा जाता है कि फेफड़ों की प्रत्येक कणिका तक पहुंच जाए और छोड़ते वक्त प्रत्येक कणिका से बाहर निकल जाए। इस प्राणायाम में कुंभक नहीं होता है और ना ही मंत्र की आवश्यकता है, केवल ध्यान मात्र करना चाहिए। देवी पुराण के अनुसार अगर्भो ध्यान मात्रम तु से चामत्र प्रकृतता, अर्थात स्वास्थ्य और सुंदरता बढ़ाने के लिए, भगवान के सानिध्य को प्राप्त करने के लिए प्राणायाम सत अनुभूत है। भस्त्रिका प्राणायाम की अनेक विधियां हैं। हम यहाँ केवल एक ही विधि का वर्णन कर रहे हैं। प्रातःकाल खाली पेट शवासन की स्थिति में लेट जाएं। मेरुदंड सीधा होना चाहिए, इसलिए चौकी या जमीन पर लेट जाएं। फिर मुंह बंद कर नाक से धीरे धीरे सांस खींचे। जब खींचना बंद हो जाए तब मुंह से फूंकते हुए धीरे धीरे छोड़े, रोके नहीं। भगवान का ध्यान चलता रहे। यह प्रयोग 20 मिनट से कम न हो और ध्यान देने की बात है कि सांस का लेना और छोड़ना अत्यंत ही धीरे धीरे होना चाहिए। इतना धीरे धीरे कि नाक के पास हाथ में रखा हुआ सत्तू भी ना उड़ सके। दोस्तों, बहुत से लोगों की धारणा है कि खर्राटे एक तरह की बीमारी है जो सेहत के लिए खतरनाक होती है, लेकिन दोस्तों, हमारे शास्त्रों में जो बातें कही गई हैं वह वास्तव में प्रयोग करने के बाद ही लिखी गई हैं और वैज्ञानिक तरह से भी उनकी कई बार पुष्टि होती है। यदि किसी को यह लगता है कि खर्राटे एक बीमारी है तो उसका एक बहुत ही साधारण घरेलू उपचार हम आपको बता रहे हैं, जिसके करने से आप खर्राटे से छुटकारा पा सकते हैं। अदरक के 10 ग्राम रस में 5 ग्राम गुड़ मिलाकर लगातार 20-21 दिन खाने से खर्राटे आना रुकना संभव हो जाता है और भस्त्रिका प्राणायाम करने से भी खर्राटों का इलाज करने में लाभ मिलता है।
दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।